नवरात्रि में सभी को सबसे पहले मेरी तरफ से सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। हो यहाँ सर को झुकाना जहाँ झुकता जमाना दरबार, सीरा वाली माँ का दरबार, दरबार जोता वाली माँ का दरबार। तो मैं पवन सिंह का लॉलीपॉप सॉन्ग गाई, वो डिमांडेड था, लोगों ने बोला कि आपको ये सॉन्ग गाना है, तो मैं गाई। मतलब जमीन से जुड़ के आगे बढ़ना चाहिए। मतलब मैं बिहार से हूँ और भोजपुरी ना गाऊं तो उतना मजा नहीं आता है, जो बात है। पग पग ले जाऊं तोहरी बलैया में। उदित नारायण सर के साथ डुएट करके क्या फील क्या हुआ? किस्मत के साथ साथ मेहनत और लगन भी, और एक जिद जो है वो उस ऊंचाई तक इंसान को ले जाता है। मैं भी तुम्हारा इंतजार करूंगी, दिलो जान तुझ पे ही निसार करूंगी। बहुत लोगों का सपना होता है उदित नारायण के साथ डुएट करने के लिए, लेकिन अभी जो हमारे बगल में बैठी हैं इनका नाम है रूपम रम्या, जो कि मुजफ्फरपुर की रहने वाली हैं, बिहार की बेटी हैं और उदित नारायण के साथ डुएट की हैं पिछले साल यानी कि 2022 में। उदित नारायण सर के साथ डुएट करके क्या फील क्या हुआ? फील ये हुआ कि मैं उदित नारायण जो भारत रत्न है, जिन्हें पद्म भूषण से नवाजा गया है, और मेरी लाइफ का सबसे बड़ा अचीवमेंट है कि मैं भारत रत्न के साथ गाना गाई, डुएट गाई। अच्छा, नर्वस नहीं हुई? हाँ, स्टार्टिंग में तो हुई, बट उन्होंने जब मुझे सुना और उन्होंने बोला कि रम्या गा लेगी, तब मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंस आया कि हाँ, मैं गा सकती हूँ। उन्होंने ही मुझे इस गाने के लिए भी प्रोत्साहित किया। तो गाना कौन सा था? वो गाना था तुमको सनम इतना प्यार करूंगा, जो कि डुएट था। 2 लाइन अपना लाइन हो जाए। हाँ हाँ बिल्कुल। तुमको सनम, ये जो लाइन है ये उदित जी का लाइन है और मेरा इसका सेकंड लाइन है। ठीक है, तो मैं उनका लाइन पहले गाकर फिर अपना लाइन गाती हूँ। तुमको सनम इतना प्यार करूंगा, कयामत तक मैं तुम्हें प्यार करूंगा। मैं भी तुम्हारा इंतजार करूंगी, दिलो जान तुझ पे ही निसार करूंगी। ये गाना मैं उदित सर के साथ गाई। अच्छा, पहले से आपको पता था कि उदित नारायण के साथ भी हम कभी इन फ्यूचर डुएट कर सकते हैं? मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं उनके साथ गाऊंगी, पर किस्मत कह लीजिए, और किस्मत के साथ साथ मेहनत और लगन भी, और एक जिद जो है वो उस ऊंचाई तक इंसान को ले जाता है। अच्छा, कब से आप सिंगिंग कर रही हैं? सिंगिंग तो मैं सिंगर बनने का सपना तो बचपन से था, बट मेरा जब 10th कंप्लीट हुआ तब मैं म्यूजिक क्लास ज्वाइन की। ये नहीं कि मैं बचपन से सीख रही हूँ। तो 2011 में मैं म्यूजिक क्लास ज्वाइन की। मेरे गुरुजी मुजफ्फरपुर के ही थे, जिनका नाम डॉक्टर संजय संजू है। उनसे मैंने गाना सीखा और 2012 से मैं लाइव स्टेज शो प्रोग्राम करना स्टार्ट की, जो कि मेरा पहला स्टार्टिंग था जागरण का प्रोग्राम, भक्ति गाना गाना। उसके बाद में पहला गाना कौन सा था जागरण का? बिल्कुल, पहला गाना मैं यशोमती मैया से गाया करती थी, कहीं भी जाती थी ये गाना गाती थी। और उसके बाद माता रानी का 2-3 भजन गाया करती थी मैं। माता रानी का आप नाम ले, नवरात्र का दिन भी चल रहा है और जागरण से आपने स्टार्टिंग भी किया। हाँ, तो 2 लाइन माता के लिए हो जाए। बिल्कुल। मैं नवरात्रि में सभी को, सबसे पहले मेरी तरफ से सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं, और सच तक न्यूज वाले सभी दर्शकों को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। और साथ ही चलिए मैं नवरात्रि में माता रानी का एक भजन प्रस्तुत। हो यहाँ सर को झुकाना जहाँ झुकता जमाना दरबार, सीरा वाली माँ का दरबार, दरबार जोता वाली माँ का दरबार, दरबार सीरा वाली माँ का
दरबार। अच्छा, मतलब 10th क्लास के बाद सिंगिंग की, अभी इस मुकाम पे हैं कि बड़े बड़े सिंगर के साथ डुएट करिए। अगला डुएट किसके साथ आने वाला है? अगला डुएट सॉन्ग मेरा बहुत बड़े सिंगर और मेरे फेवरेट सिंगर है वो जावेद अली सर, उनके साथ मैं नेक्स्ट सॉन्ग कर रही हूँ। अच्छा, जावेद अली सर आपके फेवरेट है, उनका कौन सा गाना आपके सबसे दिल के करीब है? अभी तो हाल में उनका रिसेंटली एक गाना आया था श्रीवल्ली मूवी में, तेरी झलक सरफी श्रीवल्ली। वैसे उनके बहुत सारे गाने हैं जो मुझे पसंद है, बट फिलहाल तो ये गाना बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैं हमेशा सुनती हूँ और गुनगुनाती हूँ। ये सफर हमेशा जारी रहेगा, जब तक मैं हूँ तब तक रहेगा, कभी रुकने का नाम नहीं ले सकती, क्योंकि ये जीवन है, ये जिंदगी है, जब तक चल सके इसे चलाते रहना चाहिए। जैसा कि आपका कहना है कि बिहार में आप बहुत कम काम करती हैं, ज़्यादातर गवर्नमेंट इवेंट में जाना पसंद करती हैं। ऐसा क्यों? प्राइवेट इवेंट में क्यों नहीं, गवर्नमेंट इवेंट में ही ज़्यादा क्यों आप जाना पसंद करती हैं? गवर्नमेंट इवेंट में इसलिए जाना चाहती हूँ क्योंकि वहाँ पे सभी श्रोता सुनते हैं बैठकर, और जो भी लोग आते हैं वहाँ पे पढ़े लिखे अच्छे व्यक्ति लोग आते हैं, जहाँ हमारे संगीत को एक सम्मान मिलता है। इसलिए मुझे गवर्नमेंट इवेंट में जाना बहुत पसंद है। और प्राइवेट में क्या होता है कि लोग जाते हैं, कुछ लोग सुने, कुछ लोग इग्नोर किए, मतलब एक तरह से हमारे गाने का, हमारे संगीत का अवहेलना होता है, इसलिए मैं जाना पसंद नहीं करती हर जगह। अच्छा, आपके पति कितना सपोर्ट करते हैं आपको सिंगिंग के क्षेत्र में? वो 99% करते हैं सपोर्ट, क्योंकि नहीं। उन्होंने ही मुझे उदित नारायण सर के साथ में गवाया, और नेक्स्ट सॉन्ग जावेद अली सर के साथ में जो मैं गाने वाली हूँ, इसके लिए भी उन्होंने ही सारी तैयारी कर रखी है। अच्छा, आपका सबसे फेवरेट सॉन्ग कौन सा है? मेरा सबसे फेवरेट एक लता जी का बहुत ही प्यारा सा सॉन्ग है, वो है मेरा। 2 लाइन फिर वो गाना हो जाए। हाँ हाँ बिल्कुल। तुम्हारे गम को अपना गम बना लो तो करारा ये तुम्हारा दर्द सीने में छुपा लो तो करारा ये। भोजपुरी के कुछ गिने चुने पसंदीदा मेरे सिंगर है, जिनमें से सबसे पहले मैं आदरणीय शारदा सिन्हा जी का नाम लूंगी। उसके बाद पवन सिंह है, इनका भी गाना मैं सुनती हूँ, इनका भजन हो या फिर जो भी सॉन्ग हो, उतना भोजपुरी मैं सुनती नहीं, लेकिन उनका भजन मैं स्पेशली सुनती हूँ। अच्छा, पवन सिंह जी का कौन सा भजन आपको सबसे पसंद है? उनका एक दुर्गा माता का ही भजन था, विदाई कैसे करी दिल में बारू तो, ये वाला। तो ये पता है, इसका म्यूजिक, इसका जो कॉम्पोजिशन है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, प्लस उसका जो गाने का टोनल क्वालिटी है, ये सब भी बहुत पसंद आता और है मुझे। शारदा सिन्हा जी का? शारदा सिन्हा जी का कहे तो उसे सजना, ये तो काफी पॉपुलर है, ये सबका फेवरेट है। फिर ये 2 लाइन आपकी आवाज में हो। बदरिया से बरसो घटा बन के छाऊं, जिया तू ही चाहे तू ही अंग लगाऊं, लाज निगोरी मोरी, लाज निगोरी मोरी, धोबे है पैया, पग पग लिए जाऊं तोहरी बलैया में, कहे तो से सजना ये तोहरे सजनिया, पग पग लिए जाऊं तोहरी बलैया में। अगर आपको भोजपुरी में गाने का मौका मिले तो शारदा सिन्हा जी का गाना आप ज्यादा पसंद कीजिएगा या फिर पवन सिंह जी? मैं दोनों का, मुझे दोनों लोगों का गाना बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा। हाँ, फिर से भरत शर्मा जी हो गए, ये भी बहुत अच्छे सिंगर हैं, इनका भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको 2 ऑप्शन मिलता है, बॉलीवुड या भोजपुरी, तो आप किसको अपनाइएगा? सबसे पहले भोजपुरी तो हमारा, मैं बिहार से हूँ और हमारा मतलब लोकप्रिय भाषा है, तो भोजपुरी गाना पसंद करूंगी। भोजपुरी गाना पहले पसंद कीजिए। हाँ बिल्कुल। लेकिन बॉलीवुड में फेम ज्यादा है, बड़ी इंडस्ट्री है। वो तो है, बट पहले वो क्या कहते हैं ना, पहले मतलब जमीन से जुड़ के आगे बढ़ना चाहिए। मतलब मैं बिहार से हूँ और भोजपुरी ना गाऊं तो उतना मजा नहीं आता है, जो बात है, मतलब जमीन से जुड़ के आगे बढ़ना चाहिए। मतलब मैं बिहार से हूँ और भोजपुरी ना गाऊं तो उतना मजा नहीं आता है, जो बात है।
अगर आप कहीं भी बड़े से बड़े पार्टी में आप मैं आगरा में इसका ग्लेज इंडिया का एक प्रोग्राम करने गई थी, जहाँ पे मैं बहुत सारी हिंदी बॉलीवुड गाई, लेकिन लास्ट लास्ट में बोले कि आप बिहार से हो, एक भोजपुरी तो बनता है, तो मैं पवन सिंह का लॉलीपॉप सॉन्ग गाई। वो डिमांडेड था, लोगों ने बोला कि आपको ये सॉन्ग गाना है, तो मैं गाई। मतलब डिमांड के अनुसार आप गाती हैं। हाँ, इसलिए कि भोजपुरी तो मैं गाती नहीं हूँ, लेकिन भोजपुरी बहुत जरूरी है, भोजपुरी अच्छा, गाना। कभी आपने रियलिटी शो में ट्राई नहीं किया? रियलिटी शो में हिंदी बॉलीवुड, हाँ। हाँ मैंने रियलिटी शो में पार्टिसिपेट किया 2019 में, इंडियन आइडल सीजन 11 में, जिसमें सन्नी हिंदुस्तानी विनर था। अच्छा। हाँ, विनर बनने की तो लालसा आपकी भी होगी, कहाँ चुक रह गई? चुप बस मैंने कोलकाता से 5 राउंड देने के बाद मैं मुंबई के लिए सेलेक्ट हुई। वहां पे मेरा स्टूडियो राउंड होने के बाद थिएटर राउंड होने वाली थी, वहां से मैं एलिमिनेट हो गई। मतलब बहुत सारे राउंड होने के बाद ही कोई पहुंच पाता है वहां तक। ऑफ कोर्स, क्योंकि वहां पे अच्छे अच्छे सिंगर, वहां सच में रियलिटी शो यानी कि रियल है, आपको वहां पे टैलेंट दिखाना होगा। कुछ तो चूक रह गई होगी, इस कारण मैं वहां से लेकिन बहुत एलिमिनेट लोगों हो का गई। कहना होता है कि रियलिटी शो में पैसों का खेल होता है, पहचान का खेल होता है, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। पैसों का खेल तो हर जगह होता है, चाहे आप टीचिंग लाइन में हो, डॉक्टर्स लाइन में हो, या फिर किसी भी लाइन में हो, लेकिन टैलेंट मैटर करता है। टैलेंट। तो हमारे साथ रूपम रम्या थी, जो कि मुजफ्फरपुर की रहने वाली हैं और काफी दिनों से सिंगिंग कर रही हैं और हाल ही में उदित नारायण के साथ डुएट भी की हैं और एक और डुएट इनका आने वाला है। और अक्सर ये बिहार गवर्नमेंट के प्रोग्राम में नजर आती हैं और इनका ये कहना है कि बिहार गवर्नमेंट के प्रोग्राम में दिखने का मतलब ये होता है कि वहाँ के जो श्रोता है हमें सुनते हैं, और अगर हम बाकी इवेंट में जाते हैं तो वहाँ के श्रोता हमें सुनते नहीं है, उस तरीके से नहीं सुनते हैं जिस तरीके से बिहार गवर्नमेंट के श्रोता हमें सुनते हैं। और जहां हमारी संगीत की अवहेलना हो वहां हम जाना पसंद नहीं करते हैं। आई खबरों के लिए बने रहें। जय हिंद।